इनकी हालत हुई पई होने बच्ची या ना बच्ची नहीं बाजता जासी पर दबाव दो यार ले मतलब सौंदी पई है तो सौंदी पई हो सौंदी जो तो हमला जो बीमारी खतरनाक है थी अभी हुन जिससे मतलब ठंडा हो जाना हुन ये हाथ रख लगी तो बशर बेहतर है हाथ रख लगी क्योंकि ठंड है ना ते ठंडी होती जा रही है बार बार ये चंगा टाइम में खेल ली नहीं तो बाइया से हमला करे अच्छा जिस समय हाथ लावे फुल ठंडा होना चाहता ये देख लो ये चीज़ केड़ी चीज ये वाइट होनी शुरू हो जाती वाइट होनी शुरू हो जाती है हुन मुड़ देखना ही तो देख ले जो बच गई तो गलती है ठीक है हाँ किसान भी खा लिया भी हाँ ये नहीं खा किसान कितना किसान घर गया या हाथ रख लो ये फ्रेंड्स दोनों सी परेशान हो खलोते हैं असि तो पहली बारी यो जा काम में पाए हैं ते मुर्गी भी एक असले होना ते मुर्गी भी यार साडा तो बड़ा नुकसान हो गया ना है ते अंडे देने वाली अंडे देने वाली मुर्गी ये मुर्गी अंडे भी देंदी है साडे ते साडा तो बच्चा भी हैरान होया खलोता वरी लाया ते चमची लाया को वरी लाया के चमची लाया कोल खलोता शायद सो बन जावे बैठ ओदी छोटी करू है ना उस्ताद छोरी लवी जल्दी कर रहा था काम खत्म हो गया है ना जा छुरी ले आने छुरी फेरिए जा नस क्यों आग छुरी फेरनी छुरी ले जा हाँ फेरते भी है मुश्का आंदा जी छुरी फेरते भी है इस तो पहले कि मजीद जड़ा मर ना जावे क्योंकि बैठे बिल्कुल हरी कर रही है देखा वे दी छुट्टी हुई पई है ना मुश्किल जी मेरे नाल बड़ा कारीगर है मैं जो देखना ते दिहाड़ दी देख ले बिरावा दिहाड़ी मरता ना जैसी बाकी ये यार दी बीमारी खतरनाक हो जाती है अभी एकदम हमला झटके देंदी है ना है ना जी मेरी वेट ना इसकी जो खानी है ना कोई पानी ना कोई कुछ हाँ मुड़ कर दे भी हाँ मुड़ यही है पाश बिरयानी पकवा ने मरिया मैं छुरी दे ना इथे मुर्गी ने छुरी हाथ रखना तेज छुरी दे ये देख नहीं तो ये कुकड़ी कितनी फटक दी है बहुत फटक दी सारी कुकड़ी से पुट्ठी लटका दी है बाकी जिंदा है सही मरी मर गई हुन बाज बनते उड़न दे चक्करां च जियां स्पर खोले है छुरी दे जैसी चलो थे रेती ना तेज कर ले याद दे रोक गई ना ते रुक जाओ ना इंज ता ना कर मरन शोदी मारूं बे तू बीमार तो रब तू अगली इच्छा छोट ना जावे काबू रखी हमें शुगले शुगले ना ना यार हमें नाल कुत्ते नु भी कुएंदे मैं जी नु ले जाने आ मैं छुरी चेक कर छुरी भी ले ली हुई है छुरी भी वाशो तीन कलर दी है तीन कलरां दी छुरी है स्टील है ग्रीन है ते बाकी है कलर तो सदा दे ते ये जी हुन आगा देखो हुन आगा में तो की हुंदा है हुन कैप्सूल जो नु दिता है ते इन रस्सी पाक नया इस रानी खेत दा टीका है लगना टीका है कोई ना टीका इन लगदा तो मोड़े में चांस आ जाए नहीं ऐसे जी बीमारी है ना अगर खाते पीवे ना बात तो सेट होंदी है खांदी पी नहीं ना रोक गई है ना क्योंकि जिस समय तो ठहरता जाना है इन रस्सी पा के फिलहाल बंद देने 2-4 घंटे जे एक्टिव हुई उस कैप्सूल ना ठीक नहीं तो हाथ तक रखने दा आखिरी फार्मूला ना हां वो तो रख लो 4-5 बजे तक देख लेने अच्छा इन मैं बने हूं ना हां 4-5 बजे कम फ्रेंड्स की हाल चाल ने ठीक हो सेहत भी ठीक है सब खैर है यार एक छोटा जा मसला बन गया मेरी ना मुर्गी बीमार हो गई है इन कुकड़ा आंदे ने बीमारी आ गई है इनू हुण मैं दूजियां तो अलग कर लिया ताकि दूसरियां ना बीमारी लग जाए तो इनू घर ले आंदा है तो हुण इंशाअल्लाह इनू इत्थे अलहदा बनना ते ताकि बीमारी अगा ना बढ़ सके फ्रेंड्स इनू इत्थे छड़ दिता है बन के
जे तो बच गई तो ठीक है, नहीं तो मुड़ हथ दा तो आखिरी फार्मूला है, हुण इत्थे छड्ड दिन्ने आ। कोई 2-4 घंटे वेख लेने, अल्लाह खैर करे। वैसे मैं तो ना बच जावे, बच के ठीक, नहीं तो मुड़ हथ रख दवां ते वो ज़िबा कर दें, अल्लाह खैर करे। जी फ्रेंड्स, मुर्गी बीमार होने की वजह तो मैं हुण जिथे वो रंधी आई दूजियां दे पिंजरे नूं साफ कर दिता है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन कर दिता है। हुण इहदे विच अग बाल देना ताकि उनकी वजह तो दूसरियां नूं जिहड़ा है वो बीमारी ना लगे। हुण मैं थाफियां लैंदियां ने, इन्हां दी इत्थे धूनी बाल देना ताकि दूजियां नूं ना लगे ते वो जिहड़े जरासीम ने वो मर जाण। फ्रेंड्स हुण बंदा लै आंदा है स्पैशल, ये हुण अग बालू है बिल्कुल, ते इत्थे धूनी बना देनी, मुड़ा पर्दा इहदे अगे कर देना, धुआं इहदे अंदर रहा, सारे जरासीम इहदे चों मर जासन। इहदी वजह सी सफाई बल गई है भाईजान, ते धुआं भी काफ़ी हुंदा पिया, ते हुणे इंशाअल्लाह दरवाज़ा भी बंद कर देना ते सब सर्वनाश हो जासी। हुणे सारियां दूजियां दा कीटाणुआं दा, क्यों बिलाल? जी हुण आपां बंद करन लगे हां दरवाज़ा, ते ये खत्म हो जासी सारा कोई निज़ाम। इधर भी भाईजान अग बाल रहे हैं, इस खुडे दे विच भी इधर भी पर्दा ला दिता है बिल्कुल, ते बंद कर दिता, सिर्फ दरवाज़ा ही है वो भी बंद कर देना। इधर भी हुण गोयां दी अग बाल के, ते ये उत्तों बिल्कुल उच्ची अग ना जान दें, उत्ते काम है इंदा दूजा उत्ते है ना बांस बूंस, ते ये ना होवे के आशियाना जल के राख हो जाए। धुआं बहुत निकलना शुरू हो गया है फ्रेंड्स, तो हुण बड़ा है इन्हां वास्ते। करने आ बेंदा की बने, ओए होए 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 किन्ना धुआं। बंद कर बंद कर बंद कर बंद कर, इनू अंदर रहने दे। ओए होए बहुत धुआं बन गया जी, है अगे कर देने, उड़ ना जावे। विरलां दे विचों धुआं जैसा कि तुहानू नज़र आ रहा, उसी बाहर आ रहा है, ते काम बहुत माशाल्लाह ठीक हो गया। इंदा भी चेक करने आ, इंदे विच भी ओ लांबू कटदी पई है अग, ते बहुत धुआं बन रहा। नहीं नहीं वो वांसा नीवी नीवी अग लाई, नहीं आशियाना सड़न नहीं देंदे आपां, बाकी तजिया निगाह बैठे ने ते अल्लाह खैर। अंदर जरा छत सड़ गया, नहीं नहीं छत नहीं, नीवी नीवी अग रखी है ना।